الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار، إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا، ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا وما واكم النار وما لكم من ناصرين. فآمنا له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين، أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر، فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. قال رب انصرني على القوم المفسدين. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلك أهل هذه القرية، إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه أهله إلا امرأته كانت من الغابرين. ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وزاق بهم زرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن، إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. وعادا وثمودا وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاسبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين صدق الله العلي العظيم سورة عنكبوت اور سورہ عنکبوت میں ذکر چل رہا ہے ان قوموں کا کہ جن قوموں کے اوپر اللہ نے عذاب کو نازل کیا. جناب نوح کے بعد پھر جناب ابراہیم اور جناب ابراہیم کے بعد جناب لوط اور اس کے بعد شعیب. ارشاد ہوتا ہے کہ پھر ہم نے نوح کو ان کے ساتھ کشتی والوں کو نجات دے دی اور اسے عالمین کے لیے ایک نشانی قرار دے دیا. اور ابراہیم کو یاد کرو جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ اللہ کی عبادت کرو اور اس سے ڈرو کہ اسی میں تمہارے لیے بہتری ہے اگر تم کچھ جانتے ہو تو. تم خدا کو چھوڑ کر صرف بتوں کی پرستش کرتے ہو اور اپنے پاس سے جھوٹ گڑھتے ہو. یاد رکھو کہ خدا کے علاوہ جن کی بھی پرستش اور پوجا کرتے ہو وہ تمہارے رزق کے مالک نہیں ہیں. رزق خدا کے پاس تلاش کرو اور اسی کی عبادت کرو اور اسی کا شکریہ ادا کرو کہ تم سب اسی کی بارگاہ میں واپس لے جائے جاؤ گے. اور اگر تم جھٹلاؤ گے تو تم سے پہلے بہت سی قومیں یہ کام کر چکی ہیں, انہوں نے بھی جھٹلایا. اور رسول کی ذمہ داری تو صرف واضح طور پر پیغام کا پہنچا دینا ہے. کیا ان لوگوں نے نہیں دیکھا کہ خدا کس طرح مخلوقات کو ایجاد کرتا ہے اور پھر دوبارہ واپس لے جاتا ہے؟ یہ سب اللہ کے لیے بہت آسان ہے. آپ کہہ دیجئے کہ تم لوگ زمین میں سیر کرو اور دیکھو کہ خدا نے کس طرح خلقت کا آغاز کیا ہے, خلقت کی شروعات کی ہے. اس کے بعد وہی آخرت میں دوبارہ ایجاد کرے گا, بے شک وہی ہر شے پر قدرت رکھنے والا ہے. وہ جس چیز پر چاہتا ہے, وہ جس پر چاہتا ہے عذاب کرتا ہے اور جس پر چاہتا ہے رحم کرتا ہے. اور تم سب اسی کی طرف پلٹائے جاؤ گے اور تم زمین یا آسمان میں اسے عاجز نہیں کر سکتے ہو. اور اس کے علاوہ تمہارا کوئی سرپرست یا مددگار بھی نہیں ہے. اور جو لوگ خدا کی نشانیوں اور اس کی ملاقات کا انکار کرتے ہیں وہ میری رحمت سے مایوس ہیں اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. تم تو ان کی قوم کا جواب اس کے علاوہ کچھ نہ تھا کہ انہیں قتل کر دو یا آگ میں جلا دو. یہ جناب ابراہیم ہیں, قوم کو نصیحت کر رہے ہیں, قوم کو واعظ کر رہے ہیں, قوم کو بتا اور سمجھا رہے ہیں. اس کے مقابل میں قوم کیا جواب دے رہی ہے کہ ان کو قتل کر دو یا ان کو آگ میں جلا دو. تو پروردگار نے انہیں اس آگ سے نجات دلا دی. بے شک اس میں بھی صاحبان ایمان کے لیے بہت سی نشانیاں پائی جاتی ہیں. اور ابراہیم نے کہا کہ تم نے صرف زندگانی دنیا کی محبتوں کو برقرار رکھنے کے لیے خدا کو چھوڑ کر بتوں کو اختیار کر لیا ہے. اس کے بعد روز قیامت تم میں سے ہر ایک دوسرے کا انکار کرے گا اور ایک دوسرے پر لعنت کرے گا, جبکہ تم سب کا انجام جہنم اور تمہارا کوئی مددگار نہ ہوگا. پھر لوط ابراہیم پر ایمان لے آئے اور انہوں نے کہا کہ میں اپنے رب کی طرف ہجرت کر رہا ہوں کہ وہی صاحب عزت اور صاحب حکمت ہے, اور ہم نے انہیں اسحاق اور یعقوب جیسی اولاد عطا کی اور پھر ان کی ذریت میں
किताब और नबूवत करार दी और उन्हें दुनिया में भी इसका अज्र अता किया और आखिरत में भी उनका शुमार नेक किरदार लोगों में होगा। और फिर लूत को याद करो, जब उन्होंने अपनी कौम से कहा कि तुम लोग ऐसी बदकारी कर रहे हो जो सारे आलम में तुमसे पहले कभी किसी ने भी नहीं की, तुम लोग मर्दों से जिंसी ताल्लुकात पैदा कर रहे हो और रास्ते कता कर रहे हो और अपनी महफिलों में बुराइयों को अंजाम दे रहे हो। तो उनकी कौम के पास इसके अलावा कोई जवाब न था कि अगर तुम सादिकीन में से हो तो वो अजाब इलाही ले आओ जिसकी खबर दे रहे हो। तो लूत ने कहा कि परवरदिगार, तू इस फसाद फैलाने वाली कौम के मुकाबले में मेरी मदद फरमा। और जब हमारे नुमाइंदा फरिश्ते इब्राहिम के पास बशारत लेकर आए और उन्होंने ये खबर सुनाई कि हम इस बस्ती वालों को हलाक करना चाहते हैं कि इस बस्ती के लोग बड़े जालिम हैं, कौन सी बस्ती? जो जनाबे लूत की कौम थी, जहां पर जनाबे लूत पर जनाबे लूत की कौम आबाद थी। तो इब्राहिम ने कहा कि उसमें तो लूत भी हैं, तुम उस बस्ती को तबाह कर दोगे, उस बस्ती के ऊपर अजाब करोगे? तो उन्होंने जवाब दिया कि हम सबसे बाखबर हैं, हम इन्हें और इनके घर वालों को नजात दे देंगे, इनको बचा लेंगे। और इनके अलावा इनकी जौजा कि वो पीछे रह जाने वालों में है, इन सब को हम अजाब में मुब्तला करेंगे। फिर जब हमारे फरिश्ते लूत के पास आए तो वो परेशान हो गए और उनकी मेहमान नवाजी की तरफ और उनकी मेहमानी की तरफ से दिल तंग होने लगे। इन लोगों ने कहा कि आप डरे नहीं। किसने? फरिश्तों ने। फरिश्ते जब लूत की कौम के ऊपर अजाब नाजिल करना हुआ है, लूत की कौम के ऊपर अजाब क्यों नाजिल हुआ? इसलिए कि उनके यहां बेहयाई और बेगैरती पैदा हो गई थी, औरतों को छोड़कर वो मर्दों से जिंसी ताल्लुकात पैदा कर रहे थे, लिहाजा अल्लाह ने उनके ऊपर अजाब किया। जब अजाब करने के लिए फरिश्ते भेजे तो फरिश्ते पहले जनाब इब्राहिम के पास आए और जनाब इब्राहिम के पास जब आए तो इब्राहिम ने सवाल किया कि खैरियत, कहाँ का इरादा है? तो उन फरिश्तों ने जवाब दिया कि हमको लूत की कौम के लिए भेजा गया है, फला बस्ती के लिए। तो जनाब इब्राहिम, क्योंकि लूत जनाब सारा के भांजे थे, जो जनाब इब्राहिम की अहलिया थी, सौजा थी, उनके भांजे थे, तो जनाब सारा एक मरतबा आवाज देती हैं और जनाब इब्राहिम कहते हैं कि अरे उसमें तो लूत भी है। तो एक मरतबा फरिश्ते कहते हैं कि उसमें कोई घबराओ नहीं, मुझे मालूम है कि लूत है, लूत और उनके साथ जो लोग उनके ऊपर ईमान लाए हैं उनको हम बचा लेंगे, उनके ऊपर कोई अजाब नहीं होगा। और इनके अलावा जितने लोग हैं, यहां तक कि उनकी सौजा, ये सब के सब अजाब मुबतला होंगे। कहते हैं कि जब ये फरिश्ते उस कौम में पहुंचे नहीं जनाब लूत के पास, तो जनाब लूत ने दरवाजा खोला, देखा कि नूरानी सूरतें सामने खड़ी हैं, ये समझे कि मेहमान आए हैं और जैसे ही मेहमान समझ के उनको घर में दावत दे दी, इसलिए कि जनाब इब्राहिम भी बहुत मेहमान नवाज थे, जनाब लूत भी मेहमान नवाज थे, इन्होंने मेहमान का इस्तकबाल किया, स्वागत किया, उनका तशरीफ लाइए। बस्ती वालों को पता चला कि कुछ नए लोग आए हैं, किसके यहां? लूत के यहां, लिहाजा इन लोगों से ज्यादती करने के इरादे से ये कौम दरवाजे पे आ गई। जनाब लूत की कौम कितना सख्त था जनाब लूत के लिए, और ये कौम लूत से यानी बेशर्मी और बेहयाई की हद हो गई, और ये पूरी कौम लूत के दरवाजे पे आके कहती है कि इन लोगों को मेरे हवाले करो। मेरे हवाले करने का मतलब यानी ताकि हम
इनकी इज्जत की भी परवाह न करते हुए इनके साथ ज्यादती करें। जनाब लूत दरवाजे पर खड़े हो गए, खबरदार मैं तुमको अंदर आने नहीं दूंगा किसी भी सूरत में, ये हमारे मेहमान हैं, इनके ऊपर तुम रहम करो, ये क्या तुम गजब कर रहे हो। लेकिन कौम सुनने के लिए तैयार न हुई और वो जबरदस्ती करती रही कि इन मेहमानों को हमारे हवाले करो। जब इन आने वालों ने, मेहमानों ने देखा कि जनाब लूत इनसे मन्नत समाजत कर रहे हैं और ये लोग जिद कर रहे हैं कि नहीं आने वालों को हमारे हवाले करो, तो एक मर्तबा यही फरिश्ते कि जिनको जनाब लूत समझ रहे थे कि हमारे मेहमान हैं, ये आए। कहा लूत मत घबराओ, हम कोई आम मेहमान नहीं हैं, हम उसकी तरफ से भेजे गए हैं, तुम हट जाओ, ये हमारा कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे और आज इन्हीं को तो हम सही करने के लिए आए हैं। बस जैसे ही जनाब लूत ने सुना, जनाब लूत पीछे हटे, कुछ नहीं कर पाएंगे ये, तुम आराम से पीछे हट जाओ। अब ये फरिश्ते, इन्होंने कहा लूत तुम और तुम्हारे ऊपर जितने लोग ईमान लाए हैं इनको सबको लेके तुम फला पहाड़ी पे चले जाओ, फला तरफ चले जाओ और फिर देखना आज क्या होता है। जनाब लूत उनके साथ जितने लोग ईमान लाए थे उनको सबको साथ में लिया और इन लोगों को साथ में लेने के बाद जनाब लूत चले गए बस्ती से दूर। जब बस्ती से दूर चले गए, अब ये जो फरिश्ते भेजे ही गए थे अजाब के लिए, अब जो इनके ऊपर अजाब नाजिल होना शुरू हुआ तो कहते पूरी बस्ती जो है दरहम बरहम हो गई, पूरी बस्ती दरहम बरहम हो गई। किस बुनियाद पर? बेहयाई और बेगैरती की बुनियाद पर, हराम की बुनियाद पर। औरतों से वो ताल्लुकात तोड़ते थे और मर्दों से ताल्लुकात बनाते थे, इस हराम की बुनियाद पर उस पूरी बस्ती को तबाह और बर्बाद कर दिया गया। उसी की तरफ यहां के ऊपर पूरा एक तफसील है कि इब्राहिम ने कहा कि उसमें तो लूत भी हैं, तो उन्होंने जवाब दिया कि हम सब बाखबर हैं, हम इन्हें इनके घर वालों को नजात दे देंगे इनकी जौजा के अलावा। फिर जब हमारे फरिश्ते लूत के पास आए तो वो परेशान हो गए और उनकी मेहमानी की तरफ से दिल तंग होने लगे। उन लोगों ने कहा कि आप डरे नहीं और परेशान ना हो, हम आपको और आपके घर वालों को बचा लेंगे, सिर्फ आपकी जौजा को नहीं कि वो पीछे रह जाने वालों में है, हम इस बस्ती पर आसमान से अजाब नाजिल करने वाले हैं कि ये लोग बड़ी बदकारी कर रहे हैं और हमने इस बस्ती में से साहेबान अक्ल होश के लिए खुली हुई निशानी बाकी रखी है। अब यहाँ के ऊपर अगर देखा जाए तो यकीनन कितनी बड़ी निशानी है, और वो निशानी यही है कि जब कोई कौम ज़ियादती में मुब्तला होती है तो ज़ियादती की भी एक हद होती है और फिर आखिर नौबत ये आती है कि वो कौम या वो इंसान अजाब में मुब्तला हो जाता है। और हमने मदियन की तरफ, मदियन एक बस्ती थी और हमने मदियन की तरफ इनके भाई शुएब को भेजा, तो उन्होंने कहा कि लोगों अल्लाह की इबादत करो और आखिरत से उम्मीदें वाबस्ता करो और खबरदार जमीन में फसाद मत फैलाओ। यहां पर फसाद बमाने झगड़ा नहीं है, यहां पर फसाद बमाने खराबी और बुराई। कुरान मजीद में जहां जहां के ऊपर भी फसाद का लफ्ज आया है, ये फसाद बमाने खराबियां और बुराइयां हैं। जमीन में फसाद मत फैलाओ, खराबियां फैलाते मत फिरो, बुराइयां फैलाते मत फिरो, उल्टे सीधे काम मत करो। तो उन लोगों ने, और देखो अल्लाह की इबादत करो, और तो उन लोगों ने इन्हें झुठला दिया और नतीजे में इन्हें एक जलजले ने अपनी गिरफ्त में ले लिया। लूत की कौम के ऊपर खरंजों की बारिश हुई थी, पत्थर, नुकीले पत्थर, खरंजा जो होता है, ईंटे, ढेले, ये सब आसमान से बरस रहे थे। इतने बरसे कि पूरी कौम उसी में दब गई और सब पूरी तहोबाला हो गई, पूरा बस्ती तहोबाला हो गई। और ये जो शुएब की कौम थी, जब जनाब शुएब को झुठलाया तो इनके झुठलाने के नतीजे में शुएब की कौम जलजले में मुब्तला हुई, धरती कंप आ गया। और जो जलजला आया तो ऐसा जलजला
कि जो घर में था वो घर ही में रह गया, बाहर निकल नहीं सका कोई, एक ही झटके में सब पूरी बस्ती तहोबाला। और आद और समूद को याद करो, ये सब कौमें हैं, नूह की कौम, इब्राहिम की कौम, लूत की कौम, शुएब की कौम, आद और समूद की कौम। और आद और समूद की कौम याद करो, ये लोग बड़े मालदार और बड़े दौलतमंद थे, बड़े पैसे वाले थे, ये पत्थरों को काट काट के अपने मकान बनाते थे, पहाड़ों को काट काट के उसके अंदर अपने मकान बनाते थे, पहाड़ काट लाते थे, पत्थर तराशते थे, पत्थरों को तराश के मकान बनाते थे। और आद और समूद को याद करो कि लोगों के लिए इनके घर भी सरे राह वाजे हो चुके हैं, और शैतान ने इनके लिए इनके आमाल को आरास्ता कर दिया था और इन्हें रास्ते से रोक दिया था, हालांकि वो लोग बहुत होशियार थे। यहां के ऊपर एक फुटनोट है, उसको पढ़ दूं और बस तमाम कर दूं। इंसान का होशियार मुतमद्दिन, यानी आज की दुनिया में जो कहा जाता है कि हम बहुत ही ज्यादा तरक्की याफ्ता हैं और तहजीब याफ्ता हैं और रोशन फिक्र होना बेकार है, ये सब बेकार है। तुम कितने ही एजुकेटेड हो जाओ, आज की दुनिया में बड़े बड़े एजुकेटेड हैं, एजुकेटेड होना कमाल नहीं है। जैसा इंसान का होशियार होना और तहजीब याफ्ता होना और एजुकेटेड होना बेकार है, अगर वो हालात की रफ्तार को न पहचान सके, अगर वो किसी साजिश को न पहचान सके, अगर वो हालात को न परख सके और इनसे इबरत और नसीहत न ले सके। मक्के वालों ने अपने रास्ते में आद और समूद का अंजाम देखा था और बराबर देखा था, लेकिन इबरत हासिल न की, और ये अलामत है कि वो होशियार रहकर भी बेहोश हो गए थे और बाहवास रहकर भी बिल्कुल बदहवास हो गए थे। तो और कारून और फिरौन और हामान को भी याद दिलाओ कि जिनके पास मूसा खुली हुई निशानियां लेकर आए तो उन लोगों ने जमीन में इस्तकबार किया, इस्तकबार कहते बहुत ही घमंड और गुरूर से काम लिया, हालांकि वो हमसे आगे जाने वाले नहीं थे। फिर हमने हर एक को उसके गुनाह में गिरफ्तार कर लिया, किसी पर आसमान से पत्थरों की बारिश कर दी, किसी को एक आसमानी चीख ने पकड़ लिया, किसी को जमीन में धंसा दिया, किसी को पानी में गर्क कर दिया। और अल्लाह किसी पर भी जुल्म करने वाला नहीं है, बल्कि ये लोग खुद अपने नफ्स पर जुल्म कर रहे हैं। और जिन लोगों ने खुदा को छोड़कर दूसरे सरपरस्त बनाए, उनकी मिसाल मकड़ी जैसी है, अनकबूत, उनकी मिसाल मकड़ी जैसी है कि उसने घर तो बना लिया, अपना जाला तो उसने बुन दिया उसने, लेकिन सबसे कमजोर एक फूंक मारा तो मालूम खत्म हो गया। इनकी मिसाल मकड़ी जैसी है कि उसने घर तो बना लिया लेकिन सबसे कमजोर, कमजोर घर मकड़ी का घर होता है। अगर इन लोगों के पास इल्म और इदराक यानी समझ हो तो बेशक अल्लाह खूब जानता है कि उसे छोड़कर ये लोग किसे पुकार रहे हैं, और वो बड़ी इज्जत वाला और साहिब हिकमत है। और ये मिसालें हम तमाम आलम इंसानियत के लिए बयान कर रहे हैं, लेकिन इन्हें साहिबान इल्म के अलावा कोई नहीं समझ सकता। अल्लाह ने आसमान और जमीन को हक के साथ पैदा किया है, और इसमें साहिबान ईमान के लिए उसकी कुदरत की बेपनाह निशानियां पाई जाती हैं। आप जिस किताब की आंख की तरफ वही की गई है इसे पढ़कर सुनाएं, नमाज कायम करें। नमाज हर बुराई और बदकारी से रोकने वाली है, और अल्लाह का जिक्र बहुत बड़ी शय है, और अल्लाह तुम्हारे कारोबार से वाकिफ और आगाह है। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم
قل ان صلاتي ونسكي محياي ومماتي لله رب العالمين. عزیزان گرامی، پچھلے بھی درس میں آپ کی خدمت میں غیبت کے سلسلے میں عرض کیا تھا، اور آج کچھ چیزیں نماز سے متعلق. پروردگار عالم نے ہم کو اور آپ کو جو پیدا کیا ہے وہ عبادت کے لیے کیا. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، ہم نے جن اور انسانوں کو نہیں پیدا کیا مگر یہ کہ ہماری عبادت کریں. تو ہماری اور آپ کی غرض خلقت ہے عبادت. جب عبادت کے اوپر نظر ڈالتے ہیں تو اس میں نماز بہت اہم عبادت، جس کے لیے حدیث قدسی کا فقرہ کہ ان ردت رد ما سوا، ان قبلت قبل ما سوا، جس کی نماز رد ہو گئی اس کے سارے اعمال رد ہو گئے، اور جس کی نماز قبول اس کے سارے اعمال قبول. تو نماز جو ہے اس کو جو ہلکا سمجھتے ہیں، ترک کر دیتے ہیں، متوجہ نہیں ہوتے، ان کے لیے کچھ بلائیں اور مشکلات ایسی ہیں کہ جس کا سامنا انہیں کچھ دنیا میں بھی کرنا پڑے گا، موت کے وقت بھی کرنا پڑے گا، اور قبر کی منزلوں میں بھی کرنا پڑے گا. نماز بہت ہی عظیم عبادت ہے. پیغمبر اسلام فرماتے ہیں جو بھی اس کی انجام دہی میں سستی کرے گا، ترک کرے گا، خدا اس کی عمر کو کم کر دے گا. پہلا نقصان جو دنیا میں ہوگا اس کی عمر کم ہو جائے گی، دوسرا اس کا رزق ختم ہونے لگے گا. اللہ پر بنائے رحم و کرم اپنے بندوں کو رزق عطا کرتا ہے، لیکن کچھ اعمال ہیں جن کی وجہ سے بندے اپنے رزق میں اضافہ بھی کرتے ہیں اور کم بھی کرتے ہیں. انہی میں نماز. تیسرے، نیک لوگوں کی علامت اس کے چہرے سے ختم کر دی جائے. نیک ہوتا ہے، اللہ والا ہوتا ہے، عبادت گزار ہوتا ہے، عابد شب زندہ دار ہوتا ہے، تو لوگ کہتے ہیں کہ واقعی کیا چہرے پہ نور ہے، معلوم ہوا صحیح سے چل نہیں پا رہے ہیں، پھر بھی کہاں گھر کہاں مسجد چلتے ہوئے چلے آ رہے ہیں. اس بندے کے دل کے اندر اگر نماز کی محبت نہیں ہے تو کیوں آ رہا ہے؟ لیکن جن کے دل کے اندر نہیں ہے اور نماز میں سستی برتتے ہیں یا ترک کرتے ہیں. نمبر چار، جو بھی نیک کام کرے گا اس کا عمل قابل قبول نہیں ہوگا. ابھی آپ نے حدیث قدسی کہ نماز قبول تو اس کے سارے اعمال، اس میں بھی ہے کہ دنیا میں اگر کوئی بھی نیک کام یہ کرے گا تو اس کا قبول نہیں ہوگا اور اس کا کوئی اجر ملنے والا نہیں ہے، اس کی دعا قبول نہیں ہوگی. اکثر ہم آپ کہتے ہیں کہ دعا قبول نہیں ہوتی، دعا قبول نہیں ہوتی، تو اس میں ایک راز یہ بھی ہے دعا نہ قبول ہونے کا. چھٹے، نیک لوگ جو دعائیں اس کے سلسلے میں کریں گے، جو نماز میں سستی برتتا ہے نہیں پڑھتا ہے، تو نیک لوگ کی بھی دعا اس کے حق میں قبول نہیں ہے. نیک ہے، نمازی ہے، روزہ دار ہے، سب کچھ کرتا ہے، محرمات سے پرہیز کرتا ہے، لیکن اس کے لیے قبول نہیں کرے گا. تین چیزیں ایسی ہیں جو موت کے وقت بے نمازی کو، نماز میں سستی برتنے والے کو نقصان دیں گے. نمبر ایک، ذلت و خواری کی موت مرے گا. ایسی موت مرے گا لوگ کہیں گے یار بتائیے یہ کیا ہے، ایسے وقت میں، ایسے ٹائم میں، اور ایسی جگہ پہ، اس حالت میں. دوسرے، بھوک کی حالت میں مرے گا.
तीसरे प्यासा मरेगा चाहे जितना इसे पानी पिलाते रहेंगे वक्त इंतजार, ये सैराब नहीं होगा बेनमाज। दुनिया की पूरी नहर पिला दी जाए तब भी ये प्यासा ही मरेगा। और तीन बलाएं जो कब्र में इसके लिए मुय्यन है, एक फरिश्ता इस पे मुकर्रर किया जाएगा कि इसे फिशारे कब्र करता, फिशार देता रहे और इसे मारता रहे, इसकी कब्र को इसके लिए तंग कर दिया जाएगा और इसकी कब्र में जो है तारीकी हौलनाक मंजर जो है इसके लिए मुकर्रर कर दिए जाएंगे। कयामत से मुताल्लिक तीन बलाएं होंगी बेनमाजी के लिए, फरिश्ते इसे हिसाब के लिए खींचते हुए लेके जाएंगे, घसीटते हुए। तमाम लोग इसे देख रहे होंगे, सारा मैदान महशर देख रहा होगा ये क्या हो रहा है। इसके हिसाब में सख्ती बरती जाएगी छोटी छोटी। कुरान नहीं कहता फमैया मल मिसकाला जर्रतिन खैरन यरा, जो जर्रा बराबर भी नेकी करेगा उसे भी पाएगा, जर्रा बराबर बुराई करेगा उसे भी पाएगा। नमाज में सुस्ती बरतने वाला बेनमाजी, इसे अजाब में इसे हिसाब में सख्ती बरती जाएगी। तीसरा नुकसान जो होगा कयामत में कि खुदावंद ताला इस पर रहमत की नजर नहीं करेगा, इसे रहमत की निगाह से नहीं देखेगा, इसके ऊपर दर्दनाक अजाब होगा। अब देखें कि कुछ ऐसे भी अफराद होते हैं, कुछ तो है नमाज पढ़ी नहीं पढ़ी, इतनी ज्यादा परवाही नहीं, लेकिन खुदा नखास्ता ऐसा तबका हो कि नमाज पढ़े ही नहीं। इसके लिए पैगंबर इस्लाम फरमाते हैं मन आना तारिकुस्सलात बिलुक्मतिन औ किस्वतिन फकअन्नमा कतलन कतला सबीन नबियन अव्वलहुम आदम व आखिरहुम मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पैगंबर फरमाते हैं जो कोई बेनमाजी की मदद करे, ख्वा लिबास के जरिए से या खाने पीने के जरिए से, तो ऐसा है कि उसने गोया 70 अंबिया को कत्ल किया। बेनमाजी की आप चाहे सदका निकालें, जकात निकालें, खुम्स निकालें, समझिए जो भी आपके दरवाजे पे आ गया, जो भी सवाल करने वाला आ गया, हर कसो नाकस को जो है वो आपको इमदाद करने का हक हासिल नहीं है। 70 नबियों बेनमाजी की मदद करना, आप देखें एक ऐसा है आप ही के सफ में नमाज पढ़ता है, खुदा ना खास्ता किसी बीमारी की वजह से, किसी परेशानी की वजह से वो अपने साल भर का गुजर बसर नहीं कर सकता, दो चार महीने कर सकता है। ये ज्यादा मुस्तहक है कि इसकी इमदाद की जाए। भले एक ऐसा दिखता है कि वो 6 महीने का भी नहीं कर पाता, एक ही महीने कर सकता है साल में, लेकिन नमाज ही नहीं पढ़ता, रोजा ही नहीं रखता, तो अब इसकी नहीं करना है। इसकी सबसे पहले करना है कि जो नमाज रोजे का इस सबका पाबंद है, इसलिए कि इस्लाम ने इनकी मदद करने के लिए कहा है। जो कोई बेनमाजी की एक घूंट पानी से भी मदद करे उसने मुझसे और तमाम अंबिया से जंग की, पैगंबर कहते हैं। एक घूंट पानी भी पिलाने की कोई जरूरत नहीं है कि वो खड़ा है और आप लेके पहुंच जाए लीजिए पानी पी लीजिए, ऐसे आदमी को ये भी नहीं। इखलाक हमारा कहता है, किरदार कहता है, लेकिन कुछ इस्लाम के हुक्म भी है उसकी भी हमें पाबंदी करना है। यहां तक के बेनमाजी का एक गिरोह खड़ा है उसके साथ मिलके हंसने की भी मुमानियत। तो हम ये जो वक्त निकालते हैं यहां आते हैं काहे लिए आते हैं कि हम कुछ मासूमीन की सीरत को जान के अपने अंदर अपना सकें। हमको मदद भी उसी की करना है जो दीदार है,
बेदीन की मदद नहीं करना, किसी एतबार से नहीं करना। छठे इमाम फरमाते हैं, मेरी शफाअत उस शख्स तक नहीं पहुंचेगी जो वाजिब नमाज में ताखीर करे यहां तक कि उसका वक्त गुजर जाए। नमाजी तो है लेकिन अभी पढ़ लेंगे, अभी पढ़, यहां तक कि खुदा नखास्ता तर्क हो जाए। तो इमाम फरमाते हैं, मेरी शफाअत, मैं ऐसे शख्स की शफाअत नहीं करूंगा। पांचवें इमाम फरमाते हैं, जो कोई नमाज वाजिब को वक्त पे पढ़ेगा, अगर वो उसकी अहमियत को भी समझता होगा और किसी चीज को उस पर मुकदम नहीं करेगा। दुकान पे बैठे हैं, नमाज का वक्त हो गया, आप उठ गए, कोई खुदा नखास्ता मुलाकात करने वाला आ गया, भाई बैठे हैं, नमाज का वक्त हो गया है, मैं जरा सा नमाज पढ़ लूं, आप उठ के चले आए। इमाम फरमाते हैं, जो कोई नमाज वाजिब को वक्त पे पढ़ेगा, अगर वो उसकी अहमियत को भी जानता होगा, समझता होगा और किसी चीज को उस पर मुकदम नहीं करेगा। अब ये आया है, कैसे छोड़ के जाए, क्या करें, क्या न करें, मुकदम नहीं कर रहा है बल्कि उठ के चला आ रहा है, ठीक है आता हूं नमाज पढ़। खुदा गंत ताला इसके लिए अजाब नहीं करेगा। खुदा नखास्ता कोई गुनाह भी हुआ है तो कभी कभी क्या होता है, इंसान इस्तगफार करता है, वो करता है, लेकिन कभी कभी कुछ ऐसी नेकियां भी होती हैं जो गुनाहों का जुबरान हो जाती हैं। ऐसा शख्स जो वक्त का पाबंद होगा, अल्लाह इस पर अजाब नहीं करेगा। और उमूर दुनिया को नमाज पर मुकदम समझे और कोई ऐसा हो, ग्राहक आ गया कैसे जाएं, ये भी तो जरूरी है, ये दोस्त आ गया इसको छोड़, जो उमूर दुनिया को मुकदम समझे तो इसका फैसला खुदा के हाथ में, इसका अख्तियार अल्लाह के हाथ में है, चाहे इसको बख्श दे चाहे अजाब दे दे। यानी इसका खुलासा नहीं किया, लेकिन पहले का तो कर दिया कि मुकदम न समझे, जो मुकदम नहीं समझेगा दूसरी चीजों पर उस पर अल्लाह अजाब करने वाला नहीं है। आखिरी पैगंबर फरमाते हैं, दो रकात नमाज जो हुजूर कल्ब के साथ पढ़ी जाए, इत्मीनान के साथ, दिल लगा के, जहन को हाजिर करके, उसकी तरफ मुतवज्जे होके, चाहे मुख्तसर ही क्यों ना पढ़ी जाए, लंबे लंबे सूरे भी नहीं पढ़ रहा है, बिल्कुल थोड़े में काम चला रहा है, वाजिब मकदार में पढ़ रहा है, लेकिन उसके अंदर इत्मीनान कल्ब भी है और उसकी जात के ऊपर यकीन भी है और उसकी तरफ लौ लगा के भी पढ़ रहा है, नमाज के माना की तरफ भी मुतवज्जे है, तो ये नमाज तमाम रात की इबादत से बेहतर है। अगर कितनी मुख्तसर से मुख्तसर, बहुत, यानी कभी कभी ये होता है कि भाई चार रकात नमाज आधे घंटे में पढ़ना है, नहीं, कभी कभी कुरान पढ़ना है, अब मालूम नहीं पा रहा तो खत्म करना है, दिल कहीं जा रहा है, दिमाग कहीं जा रहा है, वहां भी जाना है, ये भी करना है, वो भी करना है, तो ये इबादतें काबिल कबूल नहीं है। हम जहां तक कोशिश कर सकें कि हुजूर कल्ब के साथ, इखलास के साथ अंजाम दे सकें, अगर हम इखलास के साथ ये दो रकात नमाज पढ़ते हैं तो पूरी रात की इबादत से बेहतर है। दुआ करते हैं परवरदिगार हम सबको अहले बैत की सीरत पे चलने की तौफीक इनायत फरमा, मज़ारात मुकद्दसा की हिफाजत फरमा, उलमा अल्लाम के सायों को हमारे सरों पे बाकी फरमा, इमाम के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हम सबको उनके ऐवान अनसार में शुमार फरमा। व तकब्बल औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। गुफ्तगू चल रही थी उसूल और फुरू की, और ये अर्ज किया था आपकी खिदमत में कि तकलीद उसूल दीन में नहीं है, तकलीद फुरू दीन में है, लेकिन उसूल दीन में तकलीद ना होने का मतलब मनमानी भी नहीं है, बल्कि हमको चाहे वो अल्लाह की वहदानियत हो या अल्लाह की अदालत हो या अंबिया अलैहिस्सलाम की नबूवत और रिसालत हो या आइम्मा की इमामत हो या कयामत, इसको वैसे ही मानना है जैसे कुरान ने मनवाया है और जैसे रसूल और इमाम ने बताया है, हमको अपनी मनमानी नहीं करनी है। हाँ,
अब जब इनको मान लिया तो जाहिर सी बात है कि मसला आता है आमाल का। आमाल यानी नमाज, रोजा, हज, ज़कात, खुम्स, जिहाद। इसमें भी हमने एक चीज आपकी खिदमत में अर्ज की थी कि खुद आमाल के यानी फुरूए दीन के मानने में तकलीद नहीं है। क्या मतलब? यानी ऐसा नहीं कि अगर मुश्तहिद कहे कि नमाज है तो नमाज होगी वरना नमाज है ही नहीं। नहीं, नमाज तो अल्लाह का हुक्म है, नमाज तो है ही है, लेकिन नमाज कैसे पढ़ी जाए, किस वक्त से किस वक्त के अंदर पढ़ी जाए, रुकू कैसे किया जाए, सजदा कैसे किया जाए, इसके लिए जरूरी है कि कोई हमको हमारी रहनुमाई करे। और इसी को तकलीद कहते हैं कि वो हमको ये बताए कि देखो कयाम में तुम कैसे खड़े रहोगे, रुकू में कितना झुकोगे, सजदा कैसे करोगे, वुजू कैसे होगा, गुस्ल कैसे होगा, बाकी रोजा कितने बजे से कितने बजे तक तुम्हारा रहेगा, किन चीजों से रोजा खत्म हो जाएगा, टूट जाएगा। इन चीजों में जरूरी है कि आप किसी ऐसे एक्सपर्ट की तरफ कि जो दीन में महारत रखता हो, दीनी उलूम में महारत रखता हो, उसकी तरफ रुजू करें, उसकी तरफ मुतवज्जे हों। इसी का नाम तकलीद है। तकलीद कोई थोपी हुई चीज नहीं है, तकलीद एक अकली चीज है। खुद हमारी अक्ल कहती है कि अगर हमको नहीं मालूम है तो हमको मालूम करना चाहिए। और जाहिर सी बात है कि कुरान मजीद को अगर आप उठाइए तो कुरान मजीद में सिर्फ आपको अल्लाह की तरफ से हुक्म मिलेगा, लेकिन वो हुक्म कैसे बजा लाया जाए ये नहीं मिलेगा। अब ये कौन बताएगा? ये हमको रसूलुल्लाह और अइम्मा बताएंगे, लेकिन अब वो आज हमारी नजरों के सामने नहीं है। तो अब उनके पैगामात या उनके अहकामात या उनकी हदीसों के जरिए इस्तेनबात करके हमको नतीजा कौन देगा? अब उसके लिए जरूरत है कि कोई मुज्तहिद हो, कोई वालिम हो, कोई आलम हो कि जो इन हदीसों, इन आयतों से नतीजा निकाल के वो नतीजा हम तक पहुंचाए। इसी का नाम फतवा है, इसी को मसला कहते हैं। तो तकलीद, उम्मीद है कि इंशाल्लाह आपके अज़हान आलिया तक तकलीद का मसला पहुंच गया होगा और ये हल हो गया होगा। हर इंसान के लिए जरूरी है कि जो भी मसाइल रोजमर्रा उसको सामने आते हैं उनकी मालूमात हासिल करे, वाजिब है जानना। अब रोजमर्रा के मसाइल में क्या है? मसलन नमाज इंसान को रोज पढ़ना है, वुजू करना है, हर नमाज से पहले वुजू करना है, गुस्ल उसके ऊपर वाजिब होना है। इसी तरीके से कारोबार, रोजगार जो आप कर रहे हो आपको करना है, हलाल रोजी आपको कमाना है। तो यानी ये सब हो गए रोजाना के मसाइल। आपको वुजू का मसला जानना है कि वुजू कैसे किया जाए, नमाज कैसे पढ़ी जाए, इसी के साथ साथ गुस्ल कैसे किया जाए, कारोबार के मसाइल क्या होते हैं, कौन सा कारोबार हराम होता है, कौन सा हलाल होता है, कौन सा सूदी होता है, कौन सा गैर सूदी होता है, अगर ये कारोबार किया जाए तो क्या, अगर ये कारोबार किया जाए तो क्या। तो जो चीजें हम रोजमर्रा जिन चीजों को अंजाम देते हैं उनका इल्म हासिल करना और उनका सीखना इंसान के लिए वाजिब और लाजिम है, जरूरी है। अब इसके बाद तकलीद के बाद आज हम सिर्फ आपको हेडिंग बताएंगे और फिर इंशाल्लाह आने वाले हफ्ते में आपको इसकी तफसील समझाएंगे, और वो है तहारत। तहारत के सिलसिले में भी अर्ज कर दूं, जिस तरीके से तकलीद के सिलसिले में मैंने तफसील के साथ आपको बताया वैसे तहारत बता दूं कि इस्लाम ने तहारत के ऊपर बड़ा जोर दिया है, और जितनी तहारत का हुक्म, और इस्लाम में भी जो हमारा मजहब है, मजहब अहले बैत यानी शिया मजहब, इसमें और भी ज्यादा तहारत की तरफ तवज्जो दी गई है। और तवज्जो दी ही नहीं गई है बल्कि हकीकत यह है कि हमारे मजहब वाले जितना तहारत का ख्याल रखते हैं इसके मुकाबले में अगर आप दूसरे फिरकों को देखें मुसलमानों के, मैं बिल्कुल इत्मीनान से कह रहा हूं, तो आपको ना कोई तहारत मिलेगी और ना कोई पाकिजगी, बस एक जाहिर सा मिलेगा, और नजिस और पाक का कोई जैसे कोई तस्वुर ही नहीं है, कोई और कोई बात ही नहीं है कोई। तो तहारत बहुत इंपॉर्टेंट है। इंसान अगर जाहिर को पाक रख रहा है तो जाहिर ही की तहारत से उसको बातिन की नजासत हासिल, बातिन की तहारत हासिल होती है। आप, मैं फिर रिपीट कर रहा हूं जुमलों को ताकि आप आराम से समझ लें। हम जितना अपने को, अपना जाहिर पाक रखेंगे
उतना ही ये मददगार साबित होगा अपने बातिन को पाक रखने में। अगर नहीं समझे फिर मिसाल दे दूं, नहीं समझे मिसाल दे रहा हूं। मसलन लिबास, जितना हम लिबास की तहारत की तरफ तवज्जो देंगे कि लिबास हमको हमेशा पाक पहनना है, जगह यानी जहां हम बैठे उठे लेटे बैठे ये हमेशा पाक होना चाहिए, हम जो खा रहे हैं ये पाक होना चाहिए, तो जितना हम इस जाहिरी तहारत की तरफ तवज्जो देंगे कि हमारा लिबास पाक रहे, हमारा जिस्म पेशाब किया है तो पानी डाल लें, बच्चे ने घर में पेशाब किया है तो उसको भी पाक करा दें, कोई जगह अगर नजिस हो गई तो उसको भी पाक कर दें, जितना हम जाहिरी तहारत का ख्याल रखेंगे, जिस्म पाक हो, लिबास पाक हो, जगह पाक हो, ग़िज़ा पाक हो, जितना हम जाहिरी तहारत का ख्याल रखेंगे ये जाहिरी तहारत बातिन की तहारत, बातिन की तहारत का मतलब क्या, यानी दिल की तहारत, नफ्स की तहारत, रूह की तहारत, रूह को पाक करने में मददगार साबित होगी, यानी हमको जल्दी कंट्रोल हासिल हो जाएगा अपने नफ्स के ऊपर। कब? जब हम जाहिर को अपने पाक करने की आदत डाल लेंगे। लेकिन अगर जाहिरी तौर पर हमने अपने को नजासत में मुलव्वस रखा या जाहिरी तौर पर हमने नजासत और तहारत का ख्याल नहीं किया तो बहुत मुश्किल है अपने नफ्स को पाक करना, अपने रूह को पाक करना, अपनी फिक्र को पाक करना, अपनी विचारों को पाक करना। ये विचार कब पाक होंगे, ये हमारी फिक्र कब पाक होगी, ये हमारा नफ्स कब पाक होगा, ये हमारी रूह कब पाक होगी, जब कम से कम हम जाहिरी तौर पर पाक रहने, पाक खाने, पाक पहनने, पाक ओढ़ने की आदत डाल लें, तो धीरे धीरे यही जाहिरी तहारत हमको बातिन की तरफ भी ले जाएगी। अगर तुमने अपना जाहिर पाक कर लिया है तो देखो अपने बातिन को भी तुम हर किस्म की खराबियों से पाक कर लो, इसलिए कि जाहिरी तहारत से कहीं ज्यादा इंपॉर्टेंट बातिनी तहारत है, यानी दिल का पाक होना, नफ्स का पाक होना, रूह का पाक होना, फिक्र का पाक होना, विचारधारा का पाक होना, विचारों का पाक होना, वगैरह वगैरह। बस यहीं पे टाइम खत्म हो गया, इंशाअल्लाह बाकी गुफ्तगू आइंदा। उस परवरदिगार आलम की बारगाह में दुआ है बारे इलाहा हमारी इस कोशिश को अपनी बारगाह में कबूल फरमा और हम सबको इल्म और अमल के जेवर से आरास्ता फरमा और मौला इमाम ज़माना के ज़हूर में ताजील फरमा और हमारे अमल से उनको राजी और खुशनूद फरमा। आप हजरात से गुजारिश है कि एक मरतबा सूरह हम की तिलावत फरमा कर इस दर्स में जो हजरात मौजूद हैं उनके वालिदैन अज़्ज़ा अक़रबा या वो सारे मोमिनीन और उलमा की जो आज हमारे दरमियान में नहीं है उनकी अरवाह को बख्श दें। بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما।